अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आपने देखा टोयोटा करोला XLi मिसिंग कर रही है। तो ये क्यों मिसिंग कर रही है हम आपको अभी दिखाएंगे। रेस देते ही ये फड़फड़ा सी जाती है, गाड़ी मिसिंग कर रही है। तो उसकी वजह ये है कि इसकी 1 नंबर कोयल जली हुई है। हम आपको अभी चेक करवा देते हैं। तो बाकी जो 3 कोयले हैं, यानी कि जो भी कोयल हम ऊपर करेंगे उसके लिए गाड़ी ज्यादा मिसिंग करेगी, 1 नंबर पर नहीं करेगी, क्योंकि इस पे पहले ये गाड़ी मिसिंग कर रही है। 1 नंबर कोयल इसकी जली हुई है, वो हम जो नई लगाएंगे गाड़ी ठीक हो जाएगी। हम आपको अभी चेक करा देते हैं कि गाड़ी में क्या फॉल्ट है। तो अभी हम आपको चेक कराते हैं। ला सारा ला ला